खांसी होने के लक्षण, कारण एवं खांसी का घरेलू इलाज। खांसी होना कोई गंभीर समस्या नहीं है। यह किसी को भी हो सकती है, बच्चों से लेकर बूढ़ों तक। परंतु अगर खांसी ज्यादा लंबे समय तक रहे तब यह चिंता का विषय हो सकती है, क्योंकि यह टीबी का लक्षण भी ही हो सकती है। आज हम आपको खांसी का घरेलू इलाज करना बताएंगे। खांसी का घरेलू इलाज नंबर 1, नमक के गरारे। खांसी का घरेलू इलाज करने के लिए सबसे बढ़िया तरीका है नमक के गरारे। आपको 1 गिलास गर्म पानी लेना है। अब उसमें 1 चम्मच नमक डालना है। अब से नमक के पानी से गरारे अथवा कुल्ले करें। ऐसा करने से आपके गले में फंसा मलगम भी साफ होगा और गले का दर्द भी ठीक हो जाएगा। नंबर 2, आंवला पाउडर का करें सेवन। आंवला हमारे शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। आंवला में काफी सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। आपको 1 चम्मच आंवला पाउडर लेना है और उसे पानी के साथ फांकी मारना है। ऐसा करने से भी आपको खांसी से राहत मिलेगी। नंबर 3, हल्दी वाला दूध भी है असरदार। जिन भी लोगों को खांसी की समस्या है, उन्हें 1 गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाने हैं और रात को सोने से पहले इसका सेवन करना है। हल्दी वाले दूध में काफी तरह के एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो खांसी के बैक्टीरिया को खत्म करने में सहायता करते हैं। नंबर 4, लहसुन करें खांसी का घरेलू इलाज। लहसुन में खांसी को ठीक करने में काफी काम आता है। लहसुन में एंटीबैक्टीरियल गुण पाए जाते हैं, जो खांसी के बैक्टीरिया से लड़ते हैं। आपको 1-2 लहसुन की कली लेनी है और उसे तवे पर भून लेना है। अब इस भुनी हुई लहसुन की कली को चबाकर खाना है। ऐसा करने से आपको खांसी में आराम मिलेगा।